Good morning, everyone. So in our last session, we have went through the topic stomata, okay, the structure of stomata, and we have also learned that the leaves are kitchen of the plant, okay. So in this session, we will learn about chlorophyll, the green pigment, which is present in the leaves of a plant, okay. So here, the leaves have a green pigment called chlorophyll. तो लीव के अंदर जो ग्रीन कलर का पिगमेंट होता है, ओके, व्हिच इज कॉल्ड क्लोरोफिल. इट हेल्प्स लीव्स टू कैप्चर द एनर्जी ऑफ द सनलाइट. तो व्हाट इज द फंक्शन ऑफ द क्लोरोफिल? क्लोरोफिल का काम क्या है? तो वो क्या करता है कि लीव्स को हेल्प करता है सनलाइट को कैप्चर करने के लिए, ओके. बिकॉज ऑफ दैट क्लोरोफिल, बिकॉज ऑफ दैट ग्रीन पिगमेंट, लीव्स आर एबल टू कैप्चर द सनलाइट, ओके. दिस एनर्जी इज यूज टू सिंथेसाइज, that is prepare food from carbon dioxide and water. So as we discussed in our last session, ki if leaves can make their food from carbon dioxide, water and minerals, so how we cannot make the food from this raw materials? So because we don't have chlorophyll, while leaves have chlorophyll, okay, and that's why they can capture sunlight, okay, and by using this energy of sunlight, they are able to synthesize, they are able to make their food by using carbon dioxide and water, okay. Since the synthesis of food occurs in the presence of sunlight, it is called photosynthesis. Matlab ye jo food banne ki process hai, okay, synthesis of food, okay, ye kiski presence mein hoti hai? Sunlight ki presence mein, okay. So for the synthesis of food or by photosynthesis process, sunlight is necessary, and that's why this process is called photosynthesis, okay. Photo means light, and synthesis, that means to combine, to prepare, okay, banna, combine karna. So that's why sunlight is necessary to synthesize the food, and that's why it is called photosynthesis. Everyone understood? Okay. So we find that chlorophyll, sunlight, carbon dioxide and water are necessary to carry out the process of photosynthesis. So to do the process of photosynthesis, what is required? Chlorophyll, sunlight, water and carbon dioxide. Okay. In charon mein se agar koi bhi ek na ho, for example sunlight nahi hai, ya to phir water nahi hai, ya to phir carbon dioxide nahi hai, या तो फिर क्लोरोफिल नहीं है, तो चारों में से कोई भी नहीं है, तो द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस इज नॉट पॉसिबल. बराबर, उसके बगैर ये प्रोसेस पॉसिबल नहीं हो सकती है. सो इट इज यूनिक प्रोसेस ऑन द अर्थ. यूनिक प्रोसेस, ऐसी कोई प्रोसेस नहीं है अर्थ में. अर्थ में और कोई प्रोसेस नहीं है कि बाय विच वी कैन गेट ऑक्सीजन. By the process of photosynthesis, we are getting oxygen, na? Because plants are using carbon dioxide for this process, and we are getting oxygen and energy from this process. So it is a unique process on the earth. The solar energy is captured by the leaves and stored in the plant in the form of food. The sunlight leaves capture karte hain, barabar, in the form of energy wo lete hain, barabar, and store in the plant. In the form of food, or as a food, food ke form mein plant mein wo store hoti hai wo sunlight. So we can say that by making food, that plants are using sunlight. Okay, so we can say that sun is the universal source of energy. Okay, wo sun ki energy kisi bhi tarah se hum sun ki energy apne andar lete, because we are taking प्लांट फूड. बराबर, जो आप ग्रेन्स खाते हो, पल्सेस खाते हो, वेजिटेबल्स खाते हो, फ्रूट्स खाते हो, वो सभी हमको प्लांट से मिलता है. तो प्लांट्स में फूड कहाँ से बनता है? तो बाय यूजिंग सनलाइट. सो दैट्स व्हाई वी कैन से दैट हमको भी सनलाइट की वजह से खाना मिल रहा है, राइट. सो दस सन इज द अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी. अल्टीमेट मतलब उसके जैसा कोई नहीं है, ओके. अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी फॉर ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म. दैट मीन्स ऑल लिविंग ऑर्गेनिजम्स आर टेकिंग the sun energy for doing their processes, life processes, okay. अब आपको एक question होगा कि मैडम हम तो plant food खा रहे हैं, बराबर, कई सारे herbivores हैं वो भी plant food खा रहे हैं, but what about carnivores के जो सिर्फ flesh खाते हैं, जो सिर्फ meat खाते हैं, दूसरे animals को खाते हैं, तो वो कहाँ से plant पर depend है? तो बेटा जो वो लोग जो animals को खाते हैं, बराबर, for example lion, वो किसको खाता है?
डियर को. तो डियर कौन है? हर्बीवोरस. दैट मींस डियर क्या करता है, अपना फूड कैसे लेता है, क्या खाता है डियर? प्लांट फूड, राइट? प्लांट्स खाता है. तो और वो उस डियर को एनिमल, वो लायन या टाइगर खाता है. सो आप समझ रहे हो ना बेटा कि एनी वेज एवरी लिविंग ऑर्गेनिज्म इज यूजिंग प्लांट्स एज देयर फूड. ओके, एवरी लिविंग ऑर्गेनिज्म का मेन बेसिक सोर्स ऑफ फूड क्या है? प्लांट्स है. ओके, कैन यू इमेजिन द अर्थ इन द एब्सेंस ऑफ फोटोसिंथेसिस? चलो फोटोसिंथेसिस नहीं होगा, ओके, तो अर्थ की हालत क्या होगी? कैन एनीवन टेल मी? कोई बोल सकता है बेटा कि फोटोसिंथेसिस नहीं होगा तो अर्थ की हालत क्या होगी? कैन एनीवन रेज देयर हैंड और राइट इन चैट बॉक्स? यस हीरल, बेटा बोलो क्या है बेटा आंसर? अगर फोटोसिंथेसिस नहीं होगा तो क्या होगा? वी कैन नॉट ब्रीथ. वेरी गुड, बिकॉज वी आर नॉट गेटिंग ऑक्सीजन. बराबर, वी विल नॉट गेट ऑक्सीजन, सो हाउ कैन वी ब्रीथ? ओके, दूसरा क्या होगा? फोटोसिंथेसिस नहीं होगा तो प्लांट होगा, वी कैन नॉट गेट फूड. ओके, एंड बिकॉज देर वुड नॉट बी एनी प्लांट, कोई प्लांट ही नहीं होगा फोटोसिंथेसिस नहीं होगा तो, राइट? तो प्लांट को भी अपना फूड कहाँ से मिलेगा इफ फोटोसिंथेसिस नहीं होगा तो. अंडरस्टूड एवरीवन? ओके, सो इंद्रा नाउ ऑफ योर माइक बेटा. इन द एब्सेंस ऑफ फोटोसिंथेसिस देर वुड नॉट बी एनी प्लांट, अगर वो प्रोसेस नहीं होगी तो प्लांट ही नहीं होंगे. ओके, द सर्वाइवल ऑफ ऑलमोस्ट ऑल लिविंग ऑर्गेनिजम्स डायरेक्टली और इनडायरेक्टली depends upon the food made by the plants. Okay, so survival, kis koi bhi living organism jeene ke liye, survive karne ke liye kis pe depend hai? Plants pe. Barabar, directly or indirectly. Directly to hum khate hai plant food, indirectly jaise ki maine aapko example diya, I have given you example of carnivorous animals, they are depending on herbivores. So herbivores kahan se food khate hai? Plants se. Okay, so directly or indirectly every living organism is dependent on plant for their food. Okay, besides oxygen, which is essential for the survival of all living organisms, is produced during photosynthesis. Okay, so kya hai oxygen bhi kahan se milta hai humko? Ha, oxygen kahan se milta hai? Plant se, by the process of photosynthesis. So प्लांट्स तो नहीं होंगे अगर फोटोसिंथेसिस नहीं होगा तो, एज वेल ऑक्सीजन भी नहीं मिलेगा हमको इफ फोटोसिंथेसिस नहीं होगा. प्लांट ही नहीं होगा तो ऑक्सीजन कहाँ से मिलेगा, राइट? सो हम सबको जीने के लिए सबसे एसेंशियल है ऑक्सीजन. तो विदाउट प्लांट इट इज नॉट पॉसिबल टू गेट ऑक्सीजन. इन द एब्सेंस ऑफ फोटोसिंथेसिस लाइफ वुड बी इम्पॉसिबल ऑन द अर्थ. प्लांट नहीं होगा तो फूड नहीं मिलेगा, एनर्जी नहीं मिलेगी, ओके, ऑक्सीजन नहीं मिलेगा, देन वी कैन नॉट सर्वाइव. So life is not possible on the earth without photosynthesis. Understood everyone? Any problem till here, beta? Kisi ko problem hai beta yahan tak? Answer me. Hello everyone. Okay, very good. Thank you. Okay, fine. So during photosynthesis, chlorophyll containing cells of leaves, okay, in the presence of sunlight, use carbon dioxide and water to synthesize carbohydrates. Okay, so photosynthesis mein kya hota hai? Chlorophyll containing cells of leaf, okay, in the presence of sunlight, use carbon dioxide. So kya hota hai? Chlorophyll contain leaves, matlab ki jo leaves mein chlorophyll present hai, aise leaves. Barabar, in the presence of sunlight, wo sunlight ke presence mein, use carbon dioxide and water. Kiska use karte hai? कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर का यूज करके कार्बोहाइड्रेट को सिंथेसाइज करते हैं. ओके, द प्रोसेस कैन बी रिप्रेजेंटेड एज एन इक्वेशन. तो इक्वेशन के फॉर्म में भी आप इस प्रोसेस को लिख सकते हो. हु इज दैट लिनोवो के एच नोट? कौन है बेटा ये लिनोवो? डोंट मैसेज मी प्राइवेटली बेटा. ओके, आप मैसेज मत करो ड्यूरिंग सेशन प्लीज. तो इस प्रोसेस को इन द फॉर्म ऑफ इक्वेशन वी कैन राइट that carbon dioxide, okay, plus water, which may calculate plus water in the presence of sunlight and chlorophyll, it will give carbohydrates and oxygen. Understood everyone? Okay, aapko oxygen milta hai aur food.
then oxygen is very necessary for our survival. Hum oxygen ke bina jee nahi sakte, right? So you can see the structure of leaf here, a section through a leaf. To aap dekh sakte hain chlorophyll content, barabar, in the cells of leaf it is present, understood? And as we discussed earlier about stomata, the stomata mein aap dekh sakte ho, there is the opening of stomata, beech mein jo aapko opening dikh raha hai, and beside that there are guard cells. Okay, to guard cell hai, jab bhi open hota hai guard cell, barabar, shrink hote hai, open hote hai, expand hote hai, aur jab bhi close hota hai ye stomata, guard cell shrink ho jata hai. Understood everyone? Any problem beta? Yahan tak kisi ko bhi problem hai? Okay, fine. So that is no problem. So in this blue box, it is written that besides leaves, photosynthesis also takes place in other green parts of the plant. So leaves mein to photosynthesis hota hai because that chlorophyll green pigment is present in leaves. But प्लांट के जिसी भी पार्ट में ये क्लोरोफिल प्रेजेंट है, ग्रीन पिगमेंट प्रेजेंट है, वो सब भी पार्ट में भी फोटोसिंथेसिस होता है. इन ग्रीन स्टेम्स, अगर किसी प्लांट का स्टेम ग्रीन हो तो इन दैट आल्सो फोटोसिंथेसिस इज पॉसिबल. ग्रीन ब्रांचेस, उसमें भी पॉसिबल है. द डेजर्ट प्लांट्स हैव स्केल और स्पाइन लाइक लीव्स टू रिड्यूस लॉस ऑफ वॉटर बाय ट्रांसपीरेशन. तो इन सिक्स स्टैंडर्ड आपने सीखा था ट्रांसपीरेशन के वॉटर लूज करने की प्रोसेस, बराबर. तो प्लांट में से वॉटर लूज होता है, पता है ना आपको, ट्रांसपीरेशन में लीव्स लूज करता है, उसको लॉस करते हैं, बराबर. बट आप देखते हो डेजर्ट एरिया जो है वहां पर जो प्लांट्स है तो उसके लीव्स स्पाइन्स में कन्वर्ट हो गए, बराबर, थ्रोन में ऐसे कांटे के जैसे कन्वर्ट हो गए. तो उससे क्या होता है, वॉटर लॉस कम होता है, बराबर, ट्रांसपीरेशन रेट कम होता है क्योंकि डेजर्ट में ज्यादा पानी नहीं है बेटा. तो अगर लीव्स होंगे तो उसमें से ज्यादा ट्रांसपीरेशन होगा, ज्यादा वाटर लॉस होगा. लेकिन स्पाइन्स है तो सरफेस एरिया कम हो जाता है तो वाटर लॉस कम होता है, बराबर. तो दिस प्लांट हैव ग्रीन स्टेम्स विच कैरी आउट फोटोसिंथेसिस. तो उस प्लांट का स्टेम कैसा होता है, फ्लैट होता है और ग्रीन होता है. तो तब फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस लीव्स में नहीं होती है, उसके स्पाइन्स में नहीं होती है, बट उसके स्टेम में होती है. ओके, आप में से किसी ने कैक्टस देखा है जिसको आप गुजराती में थॉर बोलते हो, जिसपे कांटे कांटे होते हैं, देखा है? स्पेशली डेजर्ट एरिया में बहुत ज्यादा होता है, देखा है आपने, आप में से किसी ने बेटा कैक्टस प्लांट? यस. ओके, देखा है ना आपने, तो वो क्या है बेटा? Yes. बराबर, तो उसके जो लीव्स है वो स्पाइन्स में कन्वर्ट हो गए और उसका जो स्टेम वो थिक रहता है, ग्रीन रहता है, तो उसमें स्टेम में फोटोसिंथेसिस होता है. अंडरस्टूड एवरीवन? ओके, ये लिनोवो K8 नोट कौन है बेटा, जिसका माइक कौन है बेटा, कौन है वो बताओ बेटा, लिनोवो K8 नोट. हाँ, कौन है बेटा? टावर चाइनीज. हाँ तो बेटा आप अपना नाम चेंज करो ना बेटा, ऐसा लिनोवो नाम थोड़ी रखते हैं. और माइक भी ऑफ करो आपका, एक मिनट में आप अपना माइक ऑफ करो बेटा. ओके, सो हियर स्केमेटिक डायग्राम ऑफ फोटोसिंथेसिस इज गिवन इन दिस फिगर 1.3, देखिए आप. ओके, तो डायग्राम, इट इज अ डायग्राम ऑफ फोटोसिंथेसिस. सो यू कैन सी हियर, ओके, वाटर्स एंड मिनरल्स, रूट्स आर एब्जॉर्बिंग वाटर एंड मिनरल्स फ्रॉम द सॉइल. ओके, और हमने प्रीवियस सेशन में देखा था कि वो सभी पार्ट तक पहुंचाता है, बराबर. देन हियर सनलाइट, लाइट एनर्जी विच इज कैप्चर्ड बाय लीव्स ऑफ ए प्लांट. देखो लीव वो एनर्जी कैप्चर करते हैं, राइट. एंड बाय यूजिंग कार्बन डाइऑक्साइड एंड ऑक्सीजन, ऑलरेडी क्लोरोफिल इज प्रेजेंट इन लीव्स, लाइट भी मिल गई, एंड इन प्रेजेंस ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड एंड ऑक्सीजन, ओके, दे आर मेकिंग देयर फूड. सो इस डायग्राम से तो आप इजिली फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस को अंडरस्टैंड कर सकते हो. ओके, ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑक्सीजन इज रिलीज्ड. तो इन द प्रोसेस, ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस ऑक्सीजन इज रिलीज्ड, ऑक्सीजन रिलीज होता है. द कार्बोहाइड्रेट्स अल्टीमेटली गेट कन्वर्टेड इनटू स्टार्च. और जो कार्बोहाइड्रेट है, दैट इज कॉम्प्लेक्स फूड है, वो सिंपल फूड में, स्टार्च में कन्वर्ट हो जाता है. द प्रेजेंस ऑफ स्टार्च इन लीव्स इंडिकेट्स द अकरेंस ऑफ फोटोसिंथेसिस. तो जब लीव में स्टार्च होता है उसकी वजह से हम जान सकते हैं कि फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस
हुई है उसमें. ओके, द स्टार्च इज ऑल्सो अ कार्बोहाइड्रेट. तो स्टार्च भी वन टाइप ऑफ कार्बोहाइड्रेट है. ओके, ब्लूटूथ प्रिंटर एंड गैलेक्सी J5 प्राइम, प्लीज ऑफ योर वीडियो. ओके, नाउ सम प्लांट्स विथ डीप रेड, वायोलेट और ब्राउन लीव्स, बराबर. तो आप देखते हैं कि किसी प्लांट के लीव्स के तो कैसे होते हैं, रेड या तो वायोलेट कलर के भी होते हैं और ब्राउन भी होते हैं, राइट. तो ही सो whether these leaves also carry out photosynthesis, तो इस leaves में भी photosynthesis होता है, बोलो होता होगा कि नहीं होता होगा, tell me. Without photosynthesis is it possible to make food for plants? Plant के लिए possible है photosynthesis के बिना food बनाना? नहीं possible है, right? तो photosynthesis तो सभी plant में होता है. Okay, चलो activity 1.1 देखते हैं, फिर बोलते हैं कि क्या हो रहा है उसमें. Okay, so take two potted plants of the same kind, keep one in the dark or in the black box for 72 hours and the other in the sunlight. Okay, Shinal, any problem beta? Shinal, aapko koi problem hai beta? Screen pe kyun disturb kar rahe ho Shinal? Okay, so 72 hours ke liye usko dark box mein, black box mein ओके रख दीजिए, या तो डार्क किसी भी रूम में ऐसा रख दीजिए, अंधेरा, ज्यादा सनलाइट ना पहुंच सके वहां पर, बराबर. और दूसरे को कहाँ रखना है, जहां पर सनलाइट मिलती है. परफॉर्म आयोडीन टेस्ट विद द लीव्स ऑफ बोथ द प्लांट्स एज यू डिड इन क्लास सिक्स. क्लास सिक्स में आयोडीन टेस्ट किया था आपने, मुझे पता है एक्सपेरिमेंट आया था. किसको याद है आयोडीन टेस्ट वाला? वेरी गुड, सिक्स स्टैंडर्ड में आप साइंस पढ़े नहीं हो. In sixth standard, one experiment you have done, iodine. Sheetal ma'am ne karwaya tha, I know. Hai na? Okay, Hiral, kya kiya tha usme aapne, beta? What you have done, Rana, Het, Hiral, ye dono hi answer de rahe sir. Yes, kya kiya tha beta usme? Aapka mic on karo aur answer de do beta. Hiral, Het, aapka mic, on your mic and answer me. We check iodine. Yes, ma'am. Yes. What you have done, beta? We check iodine leaves. Okay. आपने we do experiment. Yes. हाँ, तो क्या किया था उसमें बेटा आपने एक्सपेरिमेंट में? हमने देखा था कि लीव्स में आयोडीन है. लीव्स में स्टार्च है. ओके, टू स्टार्च, आपने आयोडीन टेस्ट किया था उसमें, राइट. ओके, सो रिकॉर्ड योर रिजल्ट्स. यू नाउ लीव द पॉट व्हिच वाज अर्लियर केप्ट इन द डार्क इन द सनलाइट फॉर 3-4 डेज एंड परफॉर्म द आयोडीन टेस्ट अगेन ऑन इट्स लीव्स. नाउ रिकॉर्ड योर ऑब्जर्वेशन. तो दोनों में आपको करना है. तो पहले तो अंधेरे में जिसको रखा था उसका भी करना है, राइट. और फिर उसके बाद उसको आपको सनलाइट में रखना है और आफ्टर 3-4 डेज ये टेस्ट फिर करना है. चलो, व्हाट विल बी योर ऑब्जर्वेशन, बोलो. बोलो बोलो बोलो, होगा कि नहीं है उसमें फोटोसिंथेसिस? यस, डेफिनेटली होगा बेटा, तब भी फूड बनेगा ना प्लांट में. ओके, सो जो भी लीव्स जो ग्रीन नहीं होते अदर देन ग्रीन कलर, दे ऑल्सो हैव क्लोरोफिल. ओके, द लीव्स अदर देन ग्रीन ऑल्सो हैव क्लोरोफिल, but the large amount of green red brown or other like purple color, purple pigment mask the green color. to kya hota hai usme bhi green chlorophyll to hota hai, but us leaves mein more amount mein red color ya to brown color ya to purple color ya other kisi bhi color ka pigment present hota hai, and because of that wo pigment zyada hota hai, uski wajah se humko green color dikhai nahi deta. okay, अदरवाइज इन ऑल प्लांट्स, ऑल लीव्स, ओके, ऑल लीव्स में क्लोरोफिल प्रेजेंट तो होता ही है. अंडरस्टूड एवरीवन? दैट मींस सभी लीव्स फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस तो करते ही है.
फोटोसिंथेसिस टेक्स प्लेस इन द इन दिस लीव्स ऑल्सो. तो ये जो रेड कलर के लीव्स है या तो ब्राउन कलर लीव्स है, पर्पल कलर लीव्स है, किसी भी कलर के लीव्स है, उसके अंदर भी फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस तो होती ही है. ओके, उसमें भी क्लोरोफिल प्रेजेंट है. सो लीव्स ऑफ वेरियस कलर यू कैन सी हियर. तो इन सभी लीव्स में द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस अकर, सभी में होती है. ओके, यू ऑफन सी स्लीमी ग्रीन पैचेस इन पॉन्ड्स और इन अदर स्टैग्नेंट वाटर. ओके, स्टैग्नेंट वाटर दैट मींस वाटर बॉडीज, मतलब जिसका वाटर फ्लो नहीं होता है, बराबर स्टेडी होता है ऐसे वाटर में. दैट मीन फॉर एग्जाम्पल पॉन्ड, बराबर तालाब जो होता है, पॉन्ड होता है, तो उसमें आप देख सकते हो कि ग्रीन कलर के बहुत सारे पैचेस हैं, जिसको आप आल्गी बोलते हो, कि लील जामिश आपने वो कहिए छे ना बेटा, बराबर. सो यू कैन सी दिस टाइप ऑफ पैचेस इन द पॉन्ड्स और इन अदर स्टैग्नेंट वाटर बॉडीज. दिस आर जनरली फॉर्म्ड बाय द ग्रोथ ऑफ ऑर्गेनिजम्स कॉल्ड एल्गी, बराबर. एल्गी का ग्रोथ बहुत ज्यादा होता है ऐसे वाटर बॉडीज में, उसकी वजह से हमको ऐसा दिखाई देता है. एल्गी मतलब लील, खबर छे ने बद्दा ने, एल्गी એટલે લીલ. ઓકે, કેન યુ ગેસ વાય એલ્ગી આર ગ્રીન ઇન કલર? કેન એનીવન ટેલ મી નાઉ? વેરી ઇઝી, જલ્દી જલ્દી ફટાફટ, હુ કેન ટેલ મી કે એલ્ગી કા કલર આપકો ગ્રીન ક્યો દેખતા હૈ? યસ હિરલ, વાય એલ્ગી ઇઝ ઓફ ગ્રીન કલર? વી કેન સી ઇટ ગ્રીન કલર્ડ. હાઉ? अभी क्या देखा हमने लीव्स में, क्या प्रेजेंट है ग्रीन कलर का? क्लोरोफिल. वेरी गुड, क्लोरोफिल. सो क्लोरोफिल इज प्रेजेंट इन एल्गी एंड दैट्स व्हाई इट इज ऑफ ग्रीन कलर. अंडरस्टूड? ओके, दे कंटेन क्लोरोफिल व्हिच गिव्स देम द ग्रीन कलर. एल्गी कैन ऑल्सो प्रिपेयर देयर ओन फूड बाय फोटोसिंथेसिस, क्योंकि उसमें भी क्लोरोफिल है, दैट्स व्हाई एल्गी ऑल्सो कैन prepare their own food by the process of photosynthesis. Understood everyone? यहाँ तक किसी को भी problem है बेटा? जल्दी जल्दी बोलिए, किसी को problem? Anyone? ध्रुवी? मैम, starch का meaning क्या है? Starch, starch. जैसे कि carbohydrate होता है, बराबर? It is a component. Starch, starch component है बेटा. कार्बोहाइड्रेट है, फैट है, देन प्रोटीन्स है, ऐसे ही स्टार्च होता है. ओके, ओके. नाउ सिंथेसिस ऑफ प्लांट फूड अदर देन कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट तो कार्बोहाइड्रेट का तो सिंथेसिस हमने देखा कि उस वो सिंथेसाइज होके स्टार्च बनता है. नाउ अदर फूड जो भी है, प्लांट फूड अदर देन कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट के सिवा भी जो है उसका सिंथेसिस कैसे होता है, तो वो हम देखेंगे. You have just learned that plants synthesize carbohydrate through the process of photosynthesis. The carbohydrates are made of carbon, hydrogen and oxygen. It is most important beta ki carbohydrate kisse bana hota hai, to wo carbon, uske naam mein hi sab yaad aa gaya. Dekho, carbon, hydrogen and oxygen, carbohydrates. Okay, these are used to synthesize other components of food. Aur ye carbohydrates क्या का यूज क्या है कि वो दूसरे जो फूड कंपोनेंट्स है उसको भी सिंथेसाइज करते हैं. बट प्रोटीन्स आर नाइट्रोजीनियस सब्सटेंस विच कंटेन नाइट्रोजन. नाइट्रोजीनियस मतलब कि जिसमें नाइट्रोजन प्रेजेंट है, जिसमें नाइट्रोजन है उसको नाइट्रोजीनियस बोलते हैं. तो प्रोटीन क्या है? नाइट्रोजीनियस सब्सटेंस है, दैट मीन्स उसमें नाइट्रोजन प्रेजेंट है, वो नाइट्रोजन से बना है. ओके, फ्रॉम वेयर डू द प्लांट्स ऑब्टेन नाइट्रोजन? तो प्लांट को नाइट्रोजन कहाँ से मिलता है, बराबर? तो वो देखते हैं. रिकॉल दैट नाइट्रोजन इज प्रेजेंट इन अबंडेंस इन गैसियस फॉर्म इन द एयर. तो एयर में 78% तो नाइट्रोजन है, राइट? हाउएवर प्लांट्स कैन नॉट एब्जॉर्ब नाइट्रोजन इन दिस फॉर्म. तो कोई भी प्लांट या कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म, हम भी, इवन हम या तो कोई प्लांट, बराबर, डायरेक्टली एटमोस्फियर में से, हवा में से नाइट्रोजन एब्जॉर्ब नहीं कर सकते. ओके, soil has certain bacteria that convert gaseous nitrogen into a usable form and release it into the soil. To ye kaam kaun karta hai ki soil mein, zameen mein aise kuch bacteria present hai, some bacteria are present in the soil which can convert gaseous nitrogen into usable form. To wo jo hawa mein gaseous nitrogen hai usko absorb karte hain, okay, aur usko usable form mein convert karte hain, usko soil mein release karte hain, and that converted nitrogen we can take.
the plant can take. Okay, this soluble forms are absorbed by the plants. तो ये सब जो absorb form है nitrogen के वो plant को मिल जाते हैं बराबर along with water. Also you might have seen farmers adding fertilizers rich in nitrogen to the soil. तो farmers डालते हैं ना fertilizers बराबर जिसको आप खातर बोलते हैं fertilizer डालते हैं तो उसमें भी nitrogen रहता है बराबर तो वो भी plants absorb करते हैं. Okay? In this way, the plants fulfill their requirements of nitrogen along with the other constituent. तो इसी तरह से प्लांट को नाइट्रोजन भी मिल जाता है बराबर जिस तरह दूसरे का कंस्टिट्यूएंट मिलते हैं उस तरह नाइट्रोजन भी मिलता है. प्लांट्स कैन देन सिंथेसाइज कंपोनेंट्स ऑफ फूड अदर देन कार्बोहाइड्रेट सच एन प्रोटीन एंड फैट्स. तो प्रोटीन और फैट को सिंथेसाइज करने के लिए नाइट्रोजन रिक्वायर्ड है तो इस तरह से नाइट्रोजन मिलता है प्लांट्स को और फिर वो प्रोटीन और फैट्स को भी सिंथेसाइज कर सकते हैं. ओके कार्बोहाइड्रेट्स को तो सिंथेसाइज कर ही सकते हैं फोटोसिंथेसिस से और प्रोटीन और फैट्स को भी इस तरह नाइट्रोजन की यूज से सिंथेसाइज करते हैं. बोलो अंडरस्टूड यहां तक किसी को भी प्रॉब्लम है बेटा यहां तक आई होप किसी को भी प्रॉब्लम नहीं होगा यहां तक बराबर इट इज वेरी इजी वेरी गुड. ओके नाउ इन अवर नेक्स्ट सेशन वी विल लर्न अबाउट अदर मोड्स ऑफ न्यूट्रिशन इन प्लांट्स. हमने एक तो मोड देखा न्यूट्रिशन का फोटोसिंथेसिस वगैरह बराबर तो नाउ अदर मोड्स भी हम देखेंगे कि किस तरह प्लांट्स में न्यूट्रिशन ओके मोड्स ऑफ न्यूट्रिशन प्लांट में अलग अलग मेथड में कैसे होता है. अंडरस्टूड वो हम नेक्स्ट सेशन में देखेंगे बेटा. टिल देन इफ एनीवन हैव एनी क्वेरी यू कैन आस्क मी. ओके एंड आई हैव वन क्वेश्चन. यस बेटा प्लांट कैम ना सूख ही जाए. When it is not getting a sufficient amount of water, अगर उसको sufficient amount of water नहीं मिलता है, transpiration rate ज्यादा हो, water जल्दी निकल जाए और उसके compare में water कम मिलता है, तब वो सूख जाता है. Understood? Okay ma'am. Okay. Anyone have any problem now? और please कल से आप अपने नाम से enter हो जाओ. Okay? अपने नाम से enter होना. Understood? आप जब भी Zoom meeting enter होगे, आपको पूछेंगे. Now we will meet on Saturday. Saturday your science session is there, na, beta? Okay. So till then, goodbye. Take care. Stay safe. Stay home. Okay. God bless you all.